وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. قابل احترام عزیز دینی بہنوں اور دینی بچیوں، اسلام یہ ایک نرالا مذہب ہے، یہ مذہب صرف 100 سال کے لیے 200 سال کے لیے دنیا میں نہیں آیا، بلکہ تا صبح قیامت اس مذہب کی روشنی پھیلے گی، پھیلتی رہے گی، اور ایسا نرالا مذہب ہے جس کو اپنانے والا بھی نرالا ہوتا ہے، جس کو اپنانے والی بہن بھی نرالی ہوتی ہے. عجیب خصوصیات ہے، اسلام پر مکمل چلنے والا مرد ہو یا عورت ہو، اللہ تعالیٰ دنیا آخرت کی ساری بلائیاں اس کے بوجھ میں لا کر کے ڈال دیتے ہیں. رحمت کے چھاؤں میں وہ مرد اور وہ بہن زندگی گزارتے ہیں، ہر قسم کا چین، سکون، اطمینان، محبتیں ہی محبتیں، ہر طرف سے برکتیں ہی برکتیں اسلام کو ماننے والا اور ماننے والی اپنی زندگی میں محسوس کرتے ہیں. لیکن میری بہنوں اور میری بچیوں، نام کا ہونا کچھ اور ہے اور کام کا ہونا کچھ اور ہے. ہمارے گھروں میں شو کباٹ میں سیب کا ایک نقلی پھل رکھ دیا جاتا ہے، کیلے کا پلاسٹک کا بنا ہوا شو کباٹ میں ایک قسم کا کیلا نظر آتا ہے، وہ رکھ دیا جاتا ہے. چیکو کی شکل پلاسٹک کی شکل میں شو کباٹ میں رکھ دی جاتی ہے. انگور کو رکھ دیا جاتا ہے. لیکن اس میں کوئی مٹھاس نہیں، اس میں کوئی لذت نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ صورت ہے، حقیقت نہیں ہے. نماز کی صورت ہوگی تو لذت نہیں ہوگی، قرآن مجید کی تلاوت کی صورت ہوگی تو لذت نہیں ہوگی، خلقے کی صورت ہوگی تو لذت نہیں ہوگی، ایک دوسرے کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آنے کی صورت ہوگی تو اس میں لذت اور مٹھاس نہیں ہوگی، دعاؤں کی صورت ہوگی تو لذت نہیں ہوگی. اگر اصلی اسلام کی لذت کو اپنی زندگی میں محسوس کرنا ہے تو اپنی پوری زندگی کا نظام بدلنا ہوگا. صبح سے لے کر شام تک، اپنے گھر سے لے کر اپنی ضرورتیں پوری کرنے کی جگہوں تک کی ساری شکلیں بدلنا ہوگا. نہیں بدلنا ہے تو پھر چلتے رہو، شکایت مت کرو. اور اگر اپنے آپ کی زندگی میں چین اور سکون لینا ہے تو اپنی زندگی کا پورا نظام بدلنا ہوگا. آج گھروں میں بدلنے کی ضرورت ہے، مردوں کو 100% بدلنے کی ضرورت ہے، عورتوں کو بدلنے کی ضرورت ہے. نگاہوں سے دیکھنا بدلنا چاہیے، آنکھوں سے سننے کی چیزیں بدلنے کی ضرورت ہے، دل دماغ سے سوچنے کو بدلنے کی ضرورت ہے، اپنے کھانا کھلانے کی سسٹم کو بدلنے کی ضرورت ہے، سونے کے موقع پر اپنی اولاد کو سلانے کی ترتیب کو بدلنے کی ضرورت ہے، اٹھانے کے موقع پر اٹھانے کی ترتیب کو بدلنے کی ضرورت ہے. فرمایا اپنی اولاد کو نماز میں بھیجنے کی ترتیب کو بدلنے کی ضرورت ہے، اپنے بچوں کو کپڑے پہنانے کی ترتیب کو بدلنے کی ضرورت ہے، اپنی بچیوں کی رخصتی کے موقع پر اس کے انداز کو بدلنے کی ضرورت ہے. ایک موقع پر بگاڑ نہیں ہے، قدم قدم پر بگاڑ ہے. ہاں، بربادی ہے گلستہ کو ایک ہی الو کافی ہے، ہر شام پہ الو بیٹھا ہے، انجام گلستہ کیا ہوگا.
बर्बादी है गुलिस्ता को एक ही उल्लू काफी है, हर शाख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलिस्ता क्या होगा। ये शाम में मत रहो, ये गुमान में मत रहो, हम तो मुसलमान हैं, हम तो चल रहे हैं। मेरी बहनों और मेरी बच्चियों, हमारे घरों में केमिकल का दूध आ चुका है, असली दूध तक हमारी पहुंच बिल्कुल नहीं हुई है। हम भोलेपन से कहिए या एक गफलत की वजह से कहिए, हम सेब की शक्ल घर में लाए हैं, असली सेब तक हमारी पहुंच नहीं हुई है। ये मैं कहना चाहता हूँ कि हम बरसों से नमाज तो पढ़ते हैं, लेकिन नमाजों की हकीकत तक हमारी पहुंच नहीं हुई है। तिलावत की सूरत तक पहुंचे हैं, तिलावत की हकीकत तक नहीं पहुंचे हैं। और ये क्यों घरों घरों में ये बर्बादी है और घरों घरों में ये क्यों बेचैनियाँ हैं? इसलिए कि सबसे पहली बात ये है कि घरों के बदलने का निज़ाम में बड़ा किरदार अगर असलाब की तारीख में रहा है, बल्कि 1400 साल से अगर रहा है, तो वो माओं के किरदार में ये किरदार नजर आया है। जिस घर में माँ बड़ी मजबूत दारोगन होती है, जिस घर की माँ बेपर्दगी से कोसों दूर होती है, जिस घर की माँ बेहयाई से कोसों दूर होती है, जिस घर की माँ तिलावत की शैदाई और आशिका होती है, जिस घर की माँ अपने घर में रहने की आदिया होती है, जिस घर की माँ पागलों से नफरत करने वाली होती है, जिस घर की माँ 24 घंटे अपनी जबान से अल्लाह का जिक्र करने वाली होती है, जिस घर की माँ खाना पकाते हुए दुरूद शरीफ की तलकीन के साथ खाना पकाने वाली होती है, जिस घर की माँ अपने बच्चों के लिए मुसल्ले को पानी से भी ज्यादा तर्क करने वाली होती है, अल्लाह की कसम उस घर के बच्चे तकवे के लिबास से मुसय्यर होते हैं, उस घर की बच्चियां तकवे का लबादा ओढ़ करके दुनियाओं में घूमते हैं। लेकिन आज बहुत बड़ा पाप अगर किसी ने किया है, जालिमों ने पाप नहीं किया। आप दुनिया के जालिमों को बिल्कुल बद्दुआ मत दीजिए, फरमाया अपने आप को कोसने की जरूरत है। रिवायत में हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तुम अपने हाकिमों को बुरा भला मत कहना, तुम्हारे आमाल तुम्हारे हाकिम है। आमालुकुम उम्मालुकुम, जैसे आमाल आसमानों पर जाते हैं, वैसे फैसले बादशाहों को बनाने के आसमानों से नाजिल होते हैं। जिस घर की औरत और जिस घर की जिम्मेदार और मलिका नेक और तकवे वाली होती है, तो जिस घर की औरत और मलिका तकवे वाली होती है, ऑटोमेटिक उनकी बच्चियों के चेहरों पर पर्दे का नूर नजर आता है। ऐसी माओं को कभी कभी बच्ची ये कहती है कि मेरी माँ, मैंने गांव में देखा है कि औरतों के झुंड बाजारों में घूमने के लिए जाते हैं, मेरी माँ तुम क्यों नहीं जाती? तो माँ ठंडा सांस लेकर के यूं कहती है, बेटा हम दुनिया में घूमने के लिए नहीं आए। देखो बेटा, अगर तुम आज की दुनिया की औरतों को देखोगे तो तू भी भटक जाएगी और मुस्तकबिल में तेरे भोग से पैदा होने वाली औलाद भी भटक जाएगी। हुक है अल्लाह के रसूल ने, जो हमारे प्यारे नबी है, बड़ा हक बताया था, ऐसा करो बेटी सबर कर लो। और बच्चों को कहा, बेटा सबर कर लो, हम नहीं कहेंगे, जू का तू, हम जाने और अल्लाह जाने, ये जो बक्सा आया है वो पूरा का पूरा पड़ोसी को दे दे। बच्चियां देख रही है, बच्चे देख रहे हैं, शोहर देख रहा है, लेकिन घर की जिम्मेदार औरत अपने बच्चों और बच्चियों को ईसार का तरीका अमली तौर पर तर्क सिखाते हैं। माँ मुसल्ले पर आए तो जब मुसल्ले से उठे तो आंखें लाल लाल हो, चेहरा सूज गया हो, फूल गया हो, बच्ची ने कहा, अम्मी तू बहुत रोई है, क्यों रोई है? तो माँ कहे, बेटी तेरी माँ को रोने दे, तेरी माँ के रोने पर घर का निजाम बदलेगा, तेरी माँ के रोने पर घर में बरकतें आएगी, तेरी माँ के रोने पर घर के अंदर में हर किस्म का निजाम अच्छा होगा। अब ये बच्ची अपनी माँ के सामने रोने की वजह कह रही है और माँ वहां मुसल्ले को तर कर रही है। अल्लाह अकबर, इस बच्ची को कहना नहीं पड़ेगा, आज हमारे घर में रोना सीख लेगी, कल जिस घर में जाएगी घर के दरों दीवारों को रो रो करके मुनव्वर करेगी।
घर की दीवारों को रो रो करके फरिश्तों को उतरवाएगी, घर की दीवारों में रो रो कर कभी इस कोने में कभी उस कोने में फरमाया रो रो कर अपने घरों में रोजी की बरकतों का निजाम शुरू करवाएगी। ये था एक मुसलमान औरत की असल मंजिल। माँ कुरान पढ़ रही है और कुरान पढ़ते पढ़ते रोना शुरू कर दिया। बच्चे ने कहा माँ क्यों रो रही हो, तुमको दादा की याद आई, तुमको नाना की याद आई। बच्ची ने कहा मेरी बेटी मुझे दादा दादी नाना नानी की याद नहीं आई, लेकिन बेटी मुझे हुजूर का एहसान याद आ गया कि अल्लाह के रसूल का एहसान न होगा हम गंदों और गंदियों के हाथ में ये कलाम पाक हाथ में न दिया जाता। ये अल्लाह का पाक कलाम है जो आसमानों से नाजिल हुआ है, रमजान के महीने में समारी आसमान पर उसको उतारा गया था और हुजूर के कल्ब अनार पर उसको दिया गया था। अल्लाह पाक का बहुत बड़ा एहसान मुझे याद आ गया। कहा मैं और कहा निखते गुल नसीब है सुबह तेरी मेहरबानी, ये कह करके माँ रोटी जा रही है और बच्ची को कुरान से वाबस्ता करती है। तो माँ ने रो करके बच्ची को पढ़ना सिखाया, माँ ने रो करके नमाज का मामला सिखाया, माँ ने रो धो करके कुरान की अजमत को सिखाया, माँ ने रो धो करके थकी हारी खेत में से आई है वुजू बनाया और वुजू बना करके चाशन का वक्त था और दो रकात माँ ने पढ़ी और उसके बाद अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो गई। बच्ची ने कहा माँ तू क्यों रो रही है। बेटी चाशन की नमाज हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी है। और बेटी सुन, हजरत आयशा के बारे में रिवायत में आता है, ये माँ अपनी बच्ची को कह रही है कि बेटी सुन हजरत आयशा के बारे में मोहत्ता मोहम्मद की रिवायत है कि अगर चाशत का वक्त हो जाए और कोई आकर के मुझे कहे कि आयशा चलो चलो तुम्हारे अब्बा और तुम्हारी अम्मी कब्र में से उठ करके आए हैं, जिंदा होकर के आए हैं, तुम्हें बुला रहे हैं। कोई माँ बाप मर कर दुनिया में वापस नहीं आते, लेकिन थोड़ी देर के लिए मान लो कि अगर माँ और बाप जिंदा होकर के कब्र से आए तो बच्चा किस लगन के साथ अपनी माँ को दुबड़ा सुनाने जाएगा, बच्चा किस लगन के साथ अपने बाप को सारी कारगुजारी सुनाने जाएगा। बाप भी रो रहा है होगा, बच्चा भी रो रहा होगा। थोड़ी देर के लिए सोचे तो दिलों की कैफियतें क्या होती है। हजरत आयशा फरमाती है कि अगर चाश का वक्त हो गया है और कोई आकर के कहे कि चलो चलो अम्मा आयशा तुम्हारे अब्बा अपनी कब्र में से उठ करके आए तुम्हें बुलाते हैं, तो मैं कहूंगी चाश का वक्त हुआ है, पहले मुझे चाश पढ़ दे दो, जब जा करके मैं अपने अब्बा अम्मी की मुलाकात के लिए आती हूँ। हजरत आयशा ने अपनी बच्ची को कहा बेटी अल्लाह के रसूल ने चाश्त की नमाज पढ़ी है, अब बच्ची सीख रही है, अमली तौर पर सीख रही है। हो ही नहीं सकता इस बच्ची ने महीनों और सालों अपनी माँ को चाश्त का एहतमाम करते हुए देखा हो, वो बच्ची अपनी जिंदगी में चाश्त को ना करे, चाश्त को छोड़ दे, कभी नहीं हो सकता। बच्ची ने इतना देखा है मेरी माँ कपड़े धोती है, बस वो भी पाबंदी से धोती है। बच्ची ने इतना देखा कि मेरी माँ आराम से खेत के काम करती है, बच्ची वो काम करती है। बच्ची ने देखा मेरी माँ वक्त पर खाना पकाती है, बच्ची वो भी काम करती है। बच्ची ने देखा मेरी माँ रोजाना अपने एतबार से गोया के किसी काम के लिए गांव में जाती है, बच्ची भी ये सीख करके ऑटोमेटिक ये चीज उसकी जिंदगी में लेती है। हाँ माओ ने ये चीजें नहीं सिखाई, न रोना सिखाया, न तिलावत का एहतमाम सिखाया, न इशराक का एहतमाम सिखाया, न उवाबीन का एहतमाम सिखाया, न नफल का शौक सिखाया, न अल्लाह के सामने रो रो धोकर मांगना सिखाया। तो बच्चियां अपनी जिंदगियों में नहीं सीख रही है। ओ मेरी बच्चियों और मेरी बहनों, जो आज तुम मदरसे में पढ़ने के लिए आती हो, इसको मामूली मत समझो, इसका मकसद सिर्फ एक मखसूस कोर्स कराना नहीं है। इसके जरिए से तालीम तो कम लेकिन तरबियत अहम मकसूद है। असल मकसूद ये है कि तुम्हारी जिंदगी ईमानी साचे में ढाल ढल जाए, शरीयत तबीयत बन जाए, नाश्ता आगे पीछे हो तो हो, इशराक कभी आगे पीछे ना हो। हाँ काम आगे पीछे हो तो हो, लेकिन चाश्त आगे पीछे ना हो। फरमाया दुनिया का कोई काम आगे पीछे हो तो हो, लेकिन शरीयत के कोई काम में किसी से सुलह हमें बिल्कुल मंजूर नहीं है। हम शरीयत का काम कभी भी नहीं तोड़ेंगे, चाहे सामने माँ बाप हो, रिश्तेदार हो, चचा चची हो, मामू ममानी हो,
खाला खालू हो, कोई भी हो, दुनिया की सारी कौम मखलूक है, मेरा अल्लाह अकेला खालिक है। मेरा खालिक मेरे नजरों के सामने रहेगा और मेरा खालिक अगर मेरा मालिक मेरा बन गया तो सारी मखलूक को अल्लाह मेरे कदमों में लाएगा। ओ मेरी बच्चियों, तुमको जो ये कोर्स कराया जाता है, जान से ये बात निकाल दो कि सिर्फ ये चंद महीनों का कोर्स है, असल आपको ये पिलाना मकसूद है कि तुम आमाल के अहतमाम पर आ जाओ जी। ऐसा आमाल का अहतमाम, अजान की आवाज आई तो तुम दौड़ी दौड़ी फौरन अपना सारा काम का छोड़कर मेरे अल्लाह ने बुला लिया है। अल्लाह अकबर, तुम्हारे इस किरदार को देखकर तुम्हारे माँ की दिलों की कैफियत बदल जाएगी। हाँ, फरमाया तुम्हारी जिंदगी में आमाल का अहतमाम आएगा। माए तो कैसी होती है, और एक औरत अगर दिल पर ले ले तो उसके दिल पर लेने के नतीजे में घर का सारा अंदाज बदल जाएगा। सोने के मौके पर माँ अपनी बच्ची को ये कहे कि बेटी जरा दुरूद शरीफ पढ़ते हुए सो जाओ, इस्तिग़फ़ार करते हुए सो जाओ, ये तरबियत याफ्ता माओ का किरदार होता है। हाँ, तरबियत याफ्ता माओ का किरदार होता है। बच्चा कुर्ता पहन रहा है, भाई आफ्तीन को पहले पहना तो माँ ने कहा बेटा हुजूर की सुन्नत के खिलाफ करके तुम कहाँ जाना चाहते हो, बताओ तो सही। तुम्हारी माँ को इमाम गजाली ने लिखा है, सुन्नत के खिलाफ करने वाला चाहे मर्द हो या औरत, या तो आला दर्जे का अहमक और बेवकूफ है, या तो उसके दिल के किसी कोने में निफाक बैठा हुआ है। सामने तो मुसलमान है लेकिन हकीकत यह है कि उसके दिल में निफाक चोरे छुपे से उसके दिल के कोने में बैठा हुआ है। अरे मेरी बहनों, मेरी बच्चियों, अल्लाह की कसम तुम्हारी जिंदगी बदल जाएगी। तुम कपड़ों की लज्जतों में फंस करके रह गई, तुमने तिलावत के मजाओं को नहीं चखा। हाँ, सफर करो, दुनिया को मत देखो, पलटो पीछे आओ पीछे आओ, हमारे असलाफ की माओ को देखो, देखो बली नियास की माँ को देखो, हजरत सिद्दीक अकबर के घर को देखो, हजरत उमर के घर को देखो। फरमाया अब तुम पीछे पलटो, हम तो जरा जैसे एक शराबी आदमी शराब की लज्जत में फंस गया जो हराम है, और उसके नतीजे में उसको शराब ही अच्छी लगती है और दुनिया की दूसरे शरबत उसको अच्छे नहीं लगते। उस नादान को क्या पता ये शराब की लज्जतें उसके फेफड़े को खत्म करके रहेगी। ओ नादान, शराब को छोड़, तू जरा शरबत को पी, नींबू का शरबत पी, गुड़ का शरबत पी, तुझे कैल्शियम मिलेगा, तेरा बीपी कंट्रोल में आएगा। अरे मेरी बहनों और मेरी बच्चियों, तुम कपड़ों की लज्जतों में फंस गई हो, तुम जूतों की लज्जतों में फंस गई हो, तुम अपने चेहरे को बस पाउडर के जरिए से मुसय्यर करने की लज्जतों में फंस गई हो, क्या तुम उसका अंजाम नहीं देख रही हो? तुम्हारे बारे में तुम्हारे चचा के दिल में मोहब्बत नहीं है, तुम्हारे मामू के दिल में मोहब्बत नहीं है, तुम्हारे अतराब की औरतों के दिलों में मोहब्बत नहीं है, फिर हम देखने को तैयार क्यों नहीं है? यह सजा नहीं है तो क्या है? ईमान वाली औरत के सिफात के नतीजे में फरमाया माएं भी अपनी बच्चियों से मोहब्बत करने पर मजबूर होती है, और माँ रोते रोते अपनी दोस्त अपने सहेलियों को कहती है मेरी उस बच्ची की बात मत करो, मेरे बच्ची की दिलों की कैफियत का अलग आलम है, दुनिया फैशन की तरफ दौड़ रही है और मेरी बच्ची सादगी की दिलदादा है। लोग फरमाया अपने चेहरों को नूरानी बनाने के लिए पाउडर के चक्कर में रहते हैं, मेरी बच्ची अल्लाह का जिक्र करके अपने चेहरे को नूरानी बनाने के चक्कर में है। मजाल है कि कभी उसकी इशराब नाना हो, मजाल है कि उसकी चाश्त नाना हो। फरमाया मैं उसको अपने साथ पालनपुर या बाजार ले जाने को कहूँ, मेरी वो बच्ची बिल्कुल नहीं आएगी। माँ तुम्हें जाना हो तो जाओ, ऐसी बच्चियों पर माओ को फख्र होता है, ऐसी बच्चियों पर माओ को गर्व होता है। बल्कि माए कभी कभी अपनी दुआओं में कहती है ए अल्लाह तुझे मेरी उस नेक बच्ची की नेकी का वास्ता, ए अल्लाह तुझे मेरे नेक बच्चे के नेकी की आसमत का वास्ता, ए अल्लाह पाक तू मेरी दुआओं को कबूल फरमा ले। फरमाया इधर ये दुआ होती है, अल्लाह उसकी माँ की दुआओं को कबूल करता है। हमने तो
टोले के टोले गांव में बेपर्दगी के साथ घूमते हुए देखे हैं। हाँ, लड़कियां महल्ले में घूमती है और इनका दोपट्टा कंधे पर होता है। डरो डरो अल्लाह से डरो, डरो अल्लाह से डरो, डरो अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। अल्लाह नाराज हो गया और पेट में कोई दर्द शुरू हो गया और तुम उसकी दवाई के चक्करों में जिंदगी गुजार दोगी, चैन और सुकून खत्म हो जाएगा। घर से हम निकले, ऐसे निकले शैतान ताप में बैठा हुआ है, वो तो नजर नहीं आ रहा, शैतान हमें देखता है। अल्लाह ने ऐसा सिस्टम बनाया है, हम शैतान को नहीं देखते, शैतान हमें देख रहा है। ऐसी औरतें तो है जो अकेली बाजार जाती है, ऐसी औरतें तो है जो अपने बहनों से मजाक करती है, ऐसी औरतें तो है जो मुस्तकिलन अपने देवर से मजाक करती है। मेरी अजीज बच्चियों, तुम नमूना बनो, तुम नमूना बनो। मौलवियों को बातों को टाल मत दो, हम तुमको ऐसा नुस्खा बताते हैं, सिर्फ आप अपनी जिंदगी में 10-15 साल तक कुर्बानी दे दो, 10-15 साल तक अपने जज्बात को कुचलो। जब तक मेहंदी को पत्थर के नीचे घिसते नहीं है, मेहंदी रंग नहीं लाती, हिना रंग लाती है पत्थर पे घिस जाने के बाद। हाँ, अगर तुम अपनी जिंदगी में रंग लाना चाहते हो, अपने जज्बात को कुचलो, मन चाहे तो भी कुचलो, इंशाअल्लाह अल्लाह देख रहा है। وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى। और ये कमी बच्चियों की तरबियत में माँ बाप की है। एक जमाना था कि बच्चियां अपने माओ के गोद में हाफिज बनती थी, बच्चियां अपने माओ के गोद में मुहद्दिसा बनती थी, बच्चियां अपने माओ के गोद में मुफस्सिरा बनती थी, बच्चियां अपने माओ के गोद में इल्हाम वाली बंदिया बनती थी, बच्चियां अपने माओ के गोद में बहुत बड़ी अल्लाह की वलिया बनती थी। फरमाया ये माएं अपनी बच्चियों को प्योर दूध पिलाकर, इखलास का दूध पिलाकर, नमाज की पाबंदी का दूध पिलाकर, आंखों में से आंसू बहा बहा कर, नूरानी केमिकल का दूध पिला पिलाकर, हलाल कमाई का दूध पिला पिलाकर, बावजू की एक तासीर का दूध पिला पिलाकर बच्चियों के चेहरों पर एक अनवारात देती थी। और जब माएं दुनिया से जाती थी तो कभी कभी अपनी बच्ची को बुलाकर कहती थी, देख बेटी मैं तेरी माँ हूं, दुनिया से जाने का वक्त करीब आया है, देख बेटी मेरी बात को याद रखना, तेरी माँ 12-13 साल की उम्र से पर्दे के अहतमाम पर आई थी। ए बेटी, मैंने अपनी जिंदगी में न कभी किसी से गलत ऐसा बोल बोला है, न मैंने कहीं अपनी निगाहें गलत डाली है, न मेरा किसी से कोई ऐसा गलत ताल्लुक रहा है कि तेरे मामू को शर्मिंदगी का मुंह देखना पड़े, बल्कि तेरे मामू को मेरी वजह से फख्र है। बेटी मेरी भी एक नसीहत है, बेटी अपनी जिंदगी में तकवे का अहतमाम ले आना। आज तो मरते मरते माँ घर की फिक्र करती है, मरते मरते माँ अपनी बच्ची के लिए जमीन जागीर की फिक्र करती है। कहाँ गई वो माए जो अपनी बच्चियों को तन्हाई के कोने में रोने की वसीयत और नसीहत करके दुनिया से जाती थी। खुदा की कसम भूल हुई है, भूल हुई है, भूल हुई है, बदपरहेजी हुई है। और बदपरहेजी के नतीजे में एक बीमारी नहीं, हजारों बीमारियां घरों घरों में घुस चुकी है। घरों से निकलते कचरा डालने जाना है, बेपर्दगी के साथ जाओ। अल्लाह हिफाजत फरमाए, हमें किसी मौलवी का घर नहीं देखना, किसी मौलाना का घर नहीं देखना। हमारे लिए नमूना है हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा। अल्लाहु अकबर, क्या हया थी, क्या हया की पैकर थी और क्या गैरत उनकी जिंदगी में थी। मेरी बहनों और मेरी बच्चियों जो पढ़ने के लिए आती है, मैं उन बच्चियों को कहता हूं, तुम माशाल्लाह शौक से आती हो, काबिले मुबारकबाद हो, लेकिन और एहतमाम से आओ। मेरा जुमला तुम अपने दिल के कोने में नक्श कर देना, 15-20 साल के बाद, 25 साल के बाद ये तुम 1-2 घंटे जो निकालती हो उसकी तासीर आपको महसूस होगी। और तुम दिल के कोने से किसी पढ़ाने वाले का और पढ़ाने वाले का शुक्रिया अदा करने पर मजबूर होगी।
और शायद तुम ये कहो कि अपनी जबान से कि थोड़ा सा वक्त निकाल कर जाती थी, हमें उसका फायदा बहुत नजर आया है। 5 मिनट की अच्छी बातों का फायदा होता है तो बाकायदा तो तुम 1-2 घंटे रोजाना निकालती हो, जब क्या उसका फायदा नहीं होगा? आपके माँ बाप की कुर्बानी है, आपकी माँ अपने काम को आगे पीछे करके कि मैं तो गफलत में हूं, मेरी बच्ची बन जाए, उसके लिए आपकी माँ ने आपको भेजा है। मेरी बच्चियों, तुम इन औकात की कदर करो, अपनी जिंदगी का निजाम समझो। और सिर्फ अलीगढ़ गांव दुनिया में नहीं है, बहुत गांव है, बेंगलोर है, हैदराबाद है। सिर्फ कुएं के मेंढक मत बनो, कुएं के मेंढक मत बनो। कुएं के मेंढक को कुआ नजर आता है, तालाब नजर नहीं आता, दरिया नजर नहीं आता, समंदर नजर नहीं आता। मेरी बहनों और मेरी बच्चियों, तुमने कहां देखा है ऐसी बच्चियां जो 12-13 साल से मुकम्मल पर्दे के अहतमाम पर आती है? नहीं देखा, इसलिए तुमको मुश्किल लग रहा है। लेकिन माहौल बनाने के लिए पहले किसी बच्ची को कुर्बानी देनी होगी। मैं आने वाली इन बच्चियों को कहता हूं, मेरी बहनों और मेरी बच्चियों, तुम हमारे इसी गांव के फर्द हो। हमारा तुमसे गांव के फर्द होने के ताल्लुक से एक लगाव है। हम यह चाहते हैं कि गांव का माहौल अच्छा बने। कुछ बच्चियां ऐसी हो जिनके ख्वाब निराले हो, जिनके चलने का अंदाज निराला हो, जिनके पर्दे का अंदाज निराला हो, जिनकी तिलावत का अंदाज निराला हो, जो आम बच्चियों की तरह न हो। जैसे अल्लाह पाक ने अज़वाज मुतहरात को कहा था, लस्तुन्नक अहदिम मिनन निसा, ओ नबी की पाक बीवियों, तुम आम औरतों की तरह नहीं हो, अगर तुम मामूली गलती भी करोगी तो तुमको डबल सजा मिलेगी। फरमाया, ये अल्लाह की तरफ से कहा गया था। मेरी बहनों और मेरी बच्चियों, तुम पढ़ रही हो, तुम इल्म हासिल कर रही हो, कुरान और हदीस की बातें तुम्हारे सामने आती है, कम अज कम 5-10 बच्चियां हमारे एक छोटे से गांव में ऐसी तो हो जिनके पर्दे का नमूना हम दुनिया में जाते हैं तो हम लोगों के सामने पेश करें। फरमाया, कोई एक बच्ची की अच्छी कारगुजारी आती है, हमारा कलेजा तो इतना ठंडा होता है जैसे हमारी बच्ची का ये काम है, हमारी बच्ची ने ये काम किया हो, इतना कलेजा हमारा ठंडा होता है। इसलिए कि पूरी उम्मत मुस्लिमा भाई बहन की तरह है, चाहे खानदान उनका अलग हो, आगे जाकर के हम आदम और हव्वा की औलाद है। फरमाया, आगे जाकर के हम सब एक हो जाते हैं। मेरी बच्चियों, थोड़ी सी कुर्बानी दे दो। फरमाया, तुम जरा थोड़ी देर के लिए सोचो, अपने आप को आईने में देखकर थोड़ी देर के लिए तुम मुसय्यर करके अपनी सहेली को तुम दिखाती हो, सहेली यकीनन तुमको देखेगी, लेकिन सहेली तो हो सकता है अंदर ही अंदर आप पर जलना शुरू कर दे, हसद करना शुरू कर दे, नुकसान तो देखो इसका, और हो सकता है किसी की नजर लग जाए, पेट के अंदर में आपको तकलीफ होना शुरू हो जाए, दर्द सर शुरू हो जाए। बजाय उसके आप जो मैंने आमाल बताए उसके जरिए से अपनी जिंदगी को तुम मुसय्यर करोगी, फरिश्ते आपको देखकर आपको दुआएं देंगे, और फरिश्तों की दुआओं से मर्द भी तरक्की करता है, औरत भी तरक्की करती है। हाँ, और तुम्हारी वजह से घर में किसी किस्म के हालात नहीं आएंगे। मेरी बहनों और मेरी बच्चियों, अपनी जिंदगी का निजाम और अपनी जिंदगी का सिस्टम बदलने की जरूरत है। लिहाजा हमारे इस मदरसे में जो तरबियत के ताल्लुक से ये निजाम जो बच्चियों के लिए शुरू किया गया है, काबिले मुबारकबाद है। तुम्हें पता होना चाहिए, हम जाते हैं गांव इलाके में अलग अलग जगहों पर, सब जगह इसका तस्करा होता है, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से लोग यहाँ देखने आते हैं, बहुत से लोग देखने नहीं आते तो पूरा वर्कशॉप पर निजाम मंगवाते हैं, जो दूर दूर है और नहीं देखने के लिए आ सकते हैं। लेकिन हम ये चाहते हैं यहाँ से ऐसी बच्चियां, जैसे किसी मदरसे से कोई बच्ची कोई बच्चा फारिग होकर के निकले और मुल्कों में काम करे तो वो नमूना होता है। हम ये चाहते हैं कि यहाँ से फारिग होने वाली बच्चियां और यहाँ से पढ़ने वाली बच्चियां गांव की आम औरतों की तरह न हो। मैं इन बच्चियों की माओ को कहता हूं, आप काबिले मुबारकबाद हो। मेरी बहनों, यकीनन आपके जिम्मे बहुत काम है, बच्ची थोड़ा सा काम करा ले तो ताऊ हो जाता है, लेकिन तुमने काम आगे पीछे किया,
अपनी बच्ची को भेजा, बहुत अच्छा किया, लेकिन एक बात दूसरी भी बता दो, फर्ज भी है आपके जिम्मे। अच्छा काम तो किया है आपने, मुबारकबाद देता हूं, लेकिन फर्ज भी है। और इंशाल्लाह अब मुझे बताओ, हमारी बच्ची सादगी पर आकर ज्यादा खर्च न करावे तो किसका फायदा, हमारी बच्ची पर्दे में रहकर किसी लड़के के इश्क में मुबतला न हो इसका फायदा, हमारी बच्ची पर्दे में रहकर बाजार में जाने को न कहे किसका फायदा, हमारी बच्ची शादी से पहले हमें ये कहे अम्मा मेरी रुखसती आप बच्चियों की तरह नहीं होगी, हजरत फातिमा ने अल्लाह के रसूल की लाडली बेटी की रुखसती हुई थी, अम्मा मेरी रुखसती ऐसी होनी चाहिए। मैं कहता हूँ इन बच्चियों के माओ को, नेक माँ का दिल तो रोना शुरू करेगा, मेरे घर में अल्लाह ने ऐसी नेक बच्ची दी है कि शादी के मौके पर उसकी खुशी होती है, उसके अरमान होते हैं, लेकिन उस बच्ची ने क्या कहा, खुशी के मारे माँ के आंसू बहना शुरू हो जाएंगे। तो मेरी बहन आपका फायदा हुआ या नहीं हुआ, बच्ची ने कहा मेरी माँ देखो शादी के मौके पर मैं आम सहेलियों को अपनी शादी में नहीं रखूंगी, मैं देखूंगी कौन सी सहेली नेक है, तकवे वाली है, किसी लड़के के ताल्लुक में फंसी हुई नहीं है, ऐसी लड़की है जो बेपर्दा घूमती है, धब्बा लगा हुआ है, महल्ले में बदनाम है, लोगों के दिलों में उसकी जगह नहीं है, मैं बिल्कुल बिल्कुल मेरी माँ उसको करीब में आना नहीं चाहती, इसलिए कि मेरी जिंदगी पर भी धब्बा लगेगा, मेरी शादी के पहले दिन मेरी जिंदगी में धब्बा लगेगा, मेरी माँ तुम मुझे मना मत करना, और देखो माँ मेरे लिए सहेलियां कम से कम रखना, और देखो माँ मेरे लिए खर्च कम से कम करना। तो देखो तालीम का फायदा ये हुआ कि माँ को दुनिया ही में कलेजा ठंडा हुआ। मेरी बहनों इसलिए अपनी बच्चियों को वक्त निकाल कर मदरसे में भेजने का फायदा वो तो बच्चियों को तो होगा ही होगा, लेकिन माँ को भी होगा, और आज दुनिया में भी हो रहा है। आगे सुन लो, कल मरकर तुम कब्र में चली जाओगी तो तुम्हारी बच्ची इन तरबियत के नतीजे में जब तुम्हें पढ़ पढ़ करके इसाले सवाब करेगी, और उसने इसाले सवाब का तरीका सीखा है, तरकीब सीखी है, और हमें दुनिया से ज्यादा मरने के बाद कब्र में जाने के बाद जरूरत है। काम को आगे पीछे कर दो, इसको गनीमत समझो। तुम्हें क्या पता पालनपुर वाले इस निजाम को शुरू करना चाह रहे हैं, बस्तियों बस्तियों में निजाम शुरू करना चाह रहे हैं, हम तो जाते हैं बयानों के लिए जाते हैं, कभी यहाँ इलाके में जाते हैं, इलाके से बाहर जाते हैं, हमें एहसास है कि इसकी मार्केट में कितनी जरूरत है। इसलिए मेरी बहनों घर की मुर्गी दाल के बराबर न हो, गांव में अगर ये निजाम अल्लाह ने शुरू किया है कोई आने के लिए कोई किराया नहीं देना पड़ता, लोग ये कहने के लिए तैयार है कि हम अपनी बच्चियों को गाड़ी के जरिए से भेजे, जो किराया हो हम देने के लिए तैयार है। मेरी बहनों जरा मौके की नजाकत को समझने की जरूरत है, इसलिए जरा जो हमारी इन बच्चियों की माए आई हुई है, इन माओ को कहता हूँ कि आपकी किसी दुआ के नतीजे में ये अल्लाह ने निजाम शुरू करवाया है, आप भी इस निजाम में जुड़ी हो, आप अपने बहन को भी कहो, वो बहन अपनी बच्चियों को भी भेजे। मैं तो ये कहता हूँ कि ये वो निजाम है कि अगर गांव में उलमा भी है, जाहिर बात है कि एक आलिम अपने काम में मशगूल होता है, उसकी बच्चियों की तरबियत का वक्त नहीं है या तरतीब नहीं है, तो वो बच्ची यहाँ आएगी, तरतीब सीखेगी, इंशाअल्लाह उसका फायदा उस आलिम बाप को भी महसूस होगा। लिहाजा खुद इस निजाम को मजबूत करने की जरूरत है। माशाअल्लाह आप एहतमाम से आए, आपको जब बुलाया गया वर्कशॉप के जरिए से, तो माशाल्लाह आप इस निजाम में शरीक हुई हो, आप काबिले मुबारकबाद हो, लिहाजा हम बच्चों बच्चियों को भी काबिले मुबारकबादी पेश करते हैं, इनकी माओ को भी मुबारकबादी पेश करते हैं। अब देखो बच्चियों की तातीलात हो रही है, इन तातीलात में इन बच्चियों को याद दिलाए, वैसे तो बच्चियों को कहने की जरूरत नहीं है, मैं इन बच्चियों को कहता हूँ बेटी जरा वक्त निकाल कर तुम अपने आमाल को एहतमाम से अदा कर देना, काम आगे पीछे हो जाए लेकिन अल्लाह का निजाम आगे पीछे न हो। हाँ चख लो उस बात को, एहतमाम के बगैर कुछ नहीं मिलेगा, एक दिन में पूरा कुरान पढ़ लिया फिर रख दिया, नहीं मिलेगा कुछ,
रोजाना एक पारा पढ़ती हो, आधा पारा पढ़ती हो, इंशाअल्लाह ये आपके दिल की दुनिया को बदल देगा। जैसे एक ही मर्तबा में एक धरदोड़ा किसी पत्थर पर गिरा तो कोई सुराख नहीं होगा, लेकिन एक कतरा किसी पत्थर पर गिरता है तो गिरते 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 एक वक्त पत्थर में सुराख करके रख देगा। इसलिए मैं इन बच्चियों की माओ को भी कहता हूँ क्या कि वो हमारी बहनें अपनी इन बच्चियों को अपनी तातीलात के जमाने में इनके जो मामूलात हैं, तुम्हें पता है अस्माए हुस्ना तुमको सिखाए गए हैं, अस्माए हुस्ना का क्या मामला है और उसके नतीजे में अल्लाह तुमको अपनी जिंदगी में क्या बरकतें देगा। इसी के नतीजे में लोगों ने मौत के मौके पर फरिश्तों का इस्तकबाल देखा है, इसी आमाल के अहतमाम के नतीजे में मौत के मौके पर होश को देखा है, इसी आमाल के अहतमाम के नतीजे में दुनिया में बेहतरीन किस्म के ख्वाबों का निज़ाम देखा है, घरों को जन्नत का नमूना बनाया है। यह तो एक बात मैंने बताई अस्माए हुस्ना की, जो जो दुआएं आपको सिखाई गई है अल्लाह की कसम करोड़ों रुपये के हदीये से बड़ी हुई चीज़ है। रुपये तो आज है कल नहीं है, ख़त्म होने वाली चीज़ है, लेकिन ये चीज़ आपको काम आने वाली है। देखो निसाब के ताल्लुक से जो आपको मदरसे में पढ़ाया जाता है, निसाब हमारा मुकम्मल होना चाहिए, उसके अंदर में निसाब में कमी ना रहे। पढ़ने का जमाना है, माएँ अगर आपके बच्चियों के लिए कुर्बानी देती है, बच्चियों को चाहिए उससे फ़ायदा उठाए। जितना आदमी इल्म मुकम्मल हासिल करता है, निसाब मुकम्मल हासिल करता है या कोई लड़की मुकम्मल हासिल करती है, उसका फ़ायदा वो अपनी ज़िंदगी के अंदर में देख लेगी। मेरी अजीज दीनी बहनों, निसाब को मुकम्मल करें, किसी किस्म की कमी ना रहे। और देखो जब तुम मदरसे में आती हो, मैंने पहले कहा तुम्हारी जिंदगी आम औरतों के मुकाबले में अलग होनी चाहिए। बाजारों में जाने के ताल्लुक से, अड़ोस पड़ोस से बातें करने के ताल्लुक से, महल्ले की औरतों से तुम्हारा रहन सहन, अपने भाई बहनों से तुम्हारा लगाव, फरमाया महल्ले की किसी बूढ़ी औरत से आपका प्यारा ताल्लुक, किसी कमज़ोर औरत के साथ आपके मदद करने का मामला, किसी ज़रूरतमंद की ज़रूरत पूरी करने का मामला, फरमाया कोई मोहताज है उसकी ज़रूरत को पूरा करो। आज तो इतना घमंड आ गया है औरतों में। एक जगह की कारगुजारी आई, शादी हुई लड़की की, तो खुसर बेचारा बीमार था, सास बीमार थे, तो उस आने वाली बहू ने कहा कि ये तो गंदे हैं, ये सास भी गंदी है, खुसर भी गंदा है, खाते भी नहीं आता, खाना नीचे गिर जाता है, इनकी खिदमत करके क्या करूं। उस अकल की अंधी को पता नहीं है कि तेरे हाँ खुशबूदार कपड़ों में वो चीजें नहीं मिलेगी। अगर तो अगर उस औरत ने अगर अल्लाह को राजी करने के लिए सास के पेशाब पखाने को धो दिया, खुसर की खिदमत अपने शौहर के साथ मिलकर के की, उसे क्या पता इस खिदमत के नतीजे में उसके लड़के का दिमाग अल्लाह तेज करेंगे, उसे क्या पता उस लड़की के कारोबार में और उस लड़की की सोच में अल्लाह निखार पैदा करेंगे, दिल के अंदर में चैन और सुकून देंगे। और एक वक्त आएगा सास और खुसर के मरने के बाद वो बहू ये कहने पर मजबूर हो जाएगी कि मुझे सास और खुसर की दुआ मिली है, सास और खुसर की दुआ के नतीजे में अल्लाह पाक ने मुझे क्या बरकतें दी है, मैं लिखना चाहूं तो सबों के सबे भर जाए। और जो औरतें अपने सास और खुसर को सताती है, इनकी जिंदगियों में कदम कदम पर रुकावटें आती है। फरमाया ये तालीम और तरबियत का मसला इसलिए है ताकि तुम जहां रहो मेरी बच्चियों अपने माओ की कदर करो, अपने बाप की कदर करो, माओ के कदम दबाए बगैर रोजाना कभी मत सोया करो, बाप बाप की हर जरूरत को पूरा किया करो, बाप को उफ न कहना पड़े, उफ बाप को डांटना ना पड़े, चचाओं की कदर करो, चचा ये बाप के दर्जे में होता है, मामू की कदर करो, मामू ये हमारी माँ का भाई है, हर रिश्तेदार की कदर करो, छोटे बच्चे पर शफकत करो, बड़ों का ख्याल रखो, अपने को छोटा बना करके चलो, हम कुछ नहीं है, हमारी क्या हैसियत है, हमारे पेट में तो गू और मूत भरा हुआ है, ये तो अल्लाह पाक ने ऊपर चमड़ी का पर्दा डाल दिया, वरना हमारी माँ हमारे पास बैठने के लिए तैयार ना हो, हमारा भाई पास में बैठने के लिए तैयार ना हो। मेरी बहनों और मेरी बच्चियों अपनी हकीकत को समझो, चेहरे पर पाउडर लगाकर घमंड में लाने के बजाय अपनी हकीकत को मत भूलो। मेरी हकीकत बहुत गंदा पानी है, मेरी हकीकत
फरमाया मेरे पेट में गंदगी है, लिहाजा कमर को एक तरफ रखो, बड़े बंदे का मिजाज छोड़ दो, छोटा बना करके चलो, अपने बहनों में भी अपने को छोटा, सबसे ज्यादा छोटा बनाओ। फरमाया कल तुम्हारी शादी हो जाए तो आप जेठानी देरानी में अपने को सबसे छोटा बना करके चलो, और सास को कभी जुमले से तकलीफ मत दो, ऐसे मीठे जुमले बोलो, सास के दिल में बैठ जाओ, खुसर के दिल में बैठ जाओ, माओ के दिल में बैठ जाओ। घरों में बैठना बहुत आसान है, किसी के दिल में बैठना बहुत मुश्किल है, और वही इंसान तरक्की करता है जो किसी के दिल में बैठ जाए। चचा घर में आया, तुम्हारी जबान मीठी होनी चाहिए, लाओ चचा मैं तुम्हारे लिए पानी ले आऊं, चचा चाय बना लूं, हाँ तो अब चचा देखेगा मेरी भतीजी के अखलाक कितने अच्छे हैं। फरमाया आज तो ऐसे अखलाक हो गए हैं उमूमी तौर पर दुनिया के अंदर में, फरमाया कि रिश्तेदारों को आपस में तकलीफ होती है, मेरी बहनों और मेरी बच्चियों तुम्हें इसलिए इस मदरसे में बुलाया जा रहा है कि तुम आम औरतों के अलावा तुम्हारी जिंदगी का सिस्टम और निज़ाम हो जी। और मैंने तुमको पहले कहा कि ये सिस्टम बड़ा निराला सिस्टम है, लड़के उनके लिए तो बहुत मदरसे हैं, बहुत इदारे हैं, लेकिन हकीकत ये है लड़कियों को बनने की जगह बहुत कम है। आज तो हमें 200 रुपये देना ज़्यादा पड़ रहा है, कभी तुम्हें क्या पता बाज़ वाली हजरा अपनी बच्चियों को 5-5 हज़ार 7-7 हज़ार दे दे कर हवाई जहाज में ले जाकर और हवाई जहाज में लाकर हजारों रुपये का खर्च करके फरमाया अपनी बच्चियों की तालीम और तरबियत का निज़ाम कायम करते हैं। फरमाया 200 रुपये बहुत मामूली है, हो सके तो ज़रा एक जोड़ा कपड़ा कम खरीदो, लेकिन तरबियत की फिक्र करो, जीनत कपड़ों से नहीं है, जीनत तो तालीम से है जी। अल्लम अल इंसान मा लम यालम, पहली वही नाजिल हुई थी, इक़रा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक, सबसे पहले वही नाजिल हुई। अल्लाह ताला बताना चाहते हैं इंसानों को अगर जहालत से निकलना हो इल्म चाहिए, इंसानों को चैन चल लेना हो इल्म चाहिए, इंसानों को रहमत और बरकत लेनी है इल्म चाहिए, इसलिए पहली वही का नुज़ूल इल्म से हुआ है। मेरी इन बच्चियों की माओ से मेरी ये दरख्वास्त है कि ज़रा इस निज़ाम की कदर करें, इस निज़ाम का ताउन करें, और अपने अपने एतबार से फरमाया हाँ इस निज़ाम को और मजबूत करने की कोशिश करें। जितनी बच्चियाँ ज़्यादा आएगी इतना ही गोया कि एक अच्छा निज़ाम कायम होगा। तुम्हें पता है हमारे गांव में जब हिंस क्लास का निज़ाम शुरू करना था लोग हिम्मत नहीं कर रहे थे, लेकिन निज़ाम शुरू हो गया तो 30 के करीब बच्चे हिंस करते हैं, और कितनी बड़ी तादाद गांव में हिंस की हो गई। इसी तरीके से हमारे हर घर में हर बच्ची पढ़ी हुई होनी चाहिए, हर बच्ची साहिब मामूलात होनी चाहिए, हर बच्ची रोने धोने वाली होनी चाहिए। उसके लिए बेहती घर से फारिग होने के बाद आने वाली इन बच्चियाँ माशाल्लाह बड़ी काबिल मुबारकबाद है। हाँ फरमाया मैं इन बच्चियों को कहता हूँ आप खुशकिस्मत हो, खुशकिस्मत हो, इस निज़ाम की कदर करो, इस निज़ाम के साथ जुड़ो और बच्चियों पाबंदी से जुड़ो, जो कहा जाए आगे पीछे बिल्कुल मत करो, बाप कहे फिर अमल करो, इसमें कोई मतलब नहीं है, अपने शौक से करो, नतीजा मिलेगा, और ऐसा नतीजा मिलेगा कि दुनिया की सारी लज्जतों को तुम पीछे रख दोगी। अल्लाह इन बातों पर कहने सुनने से ज्यादा